क्या आप भी खांसी होने पर मेडिकल स्टोर से तुरंत कफ सिरप खरीद लेते हैं? तो सावधान हो जाइए। सरकार ने कफ सिरप की बिक्री को लेकर बेहद सख्त नियम लागू कर दिए हैं। अब से आप अपनी मर्जी से कोई भी सिरप काउंटर से नहीं खरीद पाएंगे। नियम ये है कि बिना डॉक्टर की वैध पर्ची यानी प्रिस्क्रिप्शन के अब आपको कफ सिरप नहीं मिलेगी। सरकार ने यह कदम इसलिए उठाया है क्योंकि हाल के समय में कुछ सिरप गलत इस्तेमाल और उनकी सेहत पर पड़ने वाले दुष्प्रभाव की खबरें सामने आई थी। कई सिरप के ऐसे तत्व होते हैं जिनका बिना डॉक्टर की सलाह के सेवन करना खतरनाक हो सकता है। इसलिए अब खांसी होने पर सीधा दवा दुकान भागने की बजाय पहले डॉक्टर को दिखाइए। नियम आपकी सुरक्षा के लिए है, तो इसे जरूर फॉलो करें।